हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो ये वीडियो है, लॉन्ग वीडियो होने वाली है जिसमें मैंने अमेज़ॉन से कुछ पार्सल मंगाए हैं। आपको भी दिखाना है कि उसमें क्या क्या आया है और अनबॉक्सिंग करनी है। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अनबॉक्सिंग करते हैं। मेरे पास ये अमेज़ॉन से पार्सल आया है तो मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ। मुझे भी याद नहीं आ रहा है कि मैंने क्या भाई मारो मुझे मारो ऑर्डर किया था। ये शैम्पू है, एक एक करके आपको दिखाती हूँ कि क्या क्या आया है। ये प्लम का टोनर है और ये है फेस वॉश है, ये आप देख सकते हैं। चाय का सोलफुल 1% सैलिटिक 1% जोलिटिक एसिड एक्ने कंट्रोल फॉर्मिंग फेस वॉश है। जैसे मैंने कहीं पढ़ा था, कहीं सुना था कि ऑयल जिसकी ऑयली स्किन होती है वो फॉर्मिंग फेस वॉश यूज़ करते हैं। तो फॉर्मिंग फेस वॉश के लिए ही मैंने मंगाया था कि जैसे अभी तक कि मैं हिमालय का यूज़ करती थी फेस वॉश जो जेल फॉर्म में था, मगर जैसे मेरी ऑयली स्किन है तो ऑयली स्किन के लिए आपको जेल फॉर्मिंग फेस वॉश यूज़ करना पड़ेगा, फॉर्मिंग फेस वॉश यूज़ करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैंने ये सोलफुल का मंगाया है। अब मैं इसे यूज़ करूँगी कि कैसा है। इसमें लिखा राइस ब्रांड एक्सट्रैक्ट रेडिश रूट फेरामेंट। ये आपके एक्ने को कम करेगा, अपने आपके जो स्किन का ऑयल है उसको कंट्रोल करेगा। सो ये है, या आगे मैं दिखाती हूँ आपको क्या है। ये है मैट्रिक्स ऑप्टी रिपेयर करके शैम्पू है। हाँ, तो आप देख सकते हैं मैट्रिक्स ऑप्टी रिपेयर लिक्विड प्रोटीन है, प्रोफेशनल शैम्पू है। क्योंकि इस बीच मेरे पता नहीं कितने क्यों हेयर फॉल हो रहा है और बाल मेरे बिल्कुल भी झड़े जा रहे हैं, बिल्कुल बच ही नहीं रहे हैं। तो जिसकी वजह से मैंने सोचा कि कुछ नया ट्राई करते हैं, नई चीज़ ट्राई करते हैं, तो इसलिए मैंने ये शैम्पू मंगाया है। ये आपको कॉस्ट पड़ेगा, मैं दिखा दे रही हूँ कितने का पड़ेगा। रिफंड भी दिया, ये आपको पड़ेगा 390 रुपीज़ का। अमेज़ॉन पे मिल जाएगा। और प्रोफेशनल लिक्विड प्रोटीन शैम्पू है जिसमें रिपेयर डैमेज फ्रॉम फर्स्ट यूज़। आप इसमें ये कह रहा है कि आप फर्स्ट यूज़ में ही आपके जो डैमेज हेयर हैं उनको रिपेयर करेगा। तो लेट्स सी कि कैसा है। मैं इसके बाद इसको ट्राई करने के बाद मैं ज़रूर आपको बताऊँगी कि ये कैसा है, ठीक है। फिर जाते हैं, मैंने प्लम का टोनर मंगाया है। ये मैं पहले भी यूज़ करती थी, जैसे मेरा 1-2 बोतल पहले ही ख़त्म हो चुका है। तो ये भी एक्ने के लिए ही है क्योंकि मेरी स्किन पे थोड़ा थोड़ा एक्ने आ जाता है और ऑयली स्किन है, जिसलिए मुझे ये प्लम का टोनर मैंने मंगाया है। अभी निकल नहीं रहा, अभी देखते हैं क्या हो गया है। तो इसको टैप, अगर आपने हाथ में लिया है तो इसको टैप करके धीरे धीरे स्लो में ऐसे ऐसे टैप करिए। फिर इसके बाद आप मॉइस्चराइज़र यूज़ करिए। तो या ये है प्लम का टोनर, ये भी मैंने अमेज़ॉन से ही मंगाया है। सो मेरा ये चौथा पार्सल है जो मैंने ये भी अमेज़ॉन से ही मंगाया था। आजकल मेकअप प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा ही ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, जिसे हम लोग देखते हैं, ऑर्डर करते हैं, यूज़ करते हैं। तो वही कुछ ये भी है जो मैंने मंगाया है। आप देख सकते हैं, ये मैंने स्ट्रोब शेप ब्लू हेवन का मंगाया है जिसमें कॉन्टरिंग होती है, प्लस ये हाइलाइटर का काम देता है। तो मेरे पास कॉन्टरिंग एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई कॉन्टरिंग स्ट्रिक्ट नहीं थी तो इसलिए मैंने मंगाया है। तो लेट्स ट्राई दिस पैकेजिंग। आप देख सकते हैं इसकी अच्छी है, नाइस। तो ये ओपन कैसे होगा? अच्छा ये है, ऐसे ओपन कर सकते हैं। अच्छा ये है, ये आप देख सकते हैं ड्यूल स्टिक है विद एवोकाडो ऑयल मैंगो बटर के साथ। तो इसका पहले हाइलाइटर देखते हैं कैसा है। कैसा है? हाँ, ये तो मेरे शेड से थोड़ा थोड़ा है, मिक्स मैच हो रहा है। इसका जो हाइलाइटर है ये मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि बिल्कुल ही रफ हो, एकदम पता नहीं क्या मिला दिया, जैसे लगता है कि चॉक का पाउडर मिला दिया हो इसके हाइलाइटर में। तो पता नहीं कैसा लगेगा, मैं करके देखती हूँ। एक बार हाइलाइटर लगा के देखती हूँ अपने फेस पे कैसा लगेगा। शाइन कर रहा है। अब इसको हाथ से ये भी टैप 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 करते हैं।
समझ में आ रहा है आप लोगों को? इधर से कुछ लाइन ऐसा थोड़ा थोड़ा ऐसा लग रहा है कि हाँ सही है, कि मतलब कि हाँ लग रहा है कि हाइलाइटर अप्लाई किया है, लगाया है चिक्स पे, जिससे शाइन कर रहा है। और कॉन्टरिंग भी लग रहा है कि हाँ कुछ शेप दिया गया है चेहरे को, लग रहा है। हाँ ठीक है, पैसे के हिसाब से सही है गाइस, ये प्रोडक्ट अच्छा है, सही है, आप इसे बाय कर सकते हो, जिसमें ठीक ठाक है, आप मेकअप कर सकते हो अच्छे से। सो या ये मेरा चैनल था, फर्स्ट वीडियो है ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि मैंने और भी वीडियोस बनाई है, मगर मैं सिर्फ शॉर्ट ही बनाती थी, तो मुझे लगता था कि अभी मेरा जो वॉचिंग टाइम है वो नहीं बढ़ा है, जिसके लिए मुझे ये बड़ी वीडियोस बनानी पड़ेगी। सो आगे आप मेरी वीडियोस को देखना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें प्लीज़। थैंक यू सो मच फॉर दिस सपोर्टिंग मी, और आगे भी ऐसे सपोर्ट करते रहिए। थैंक यू वेरी मच।